अगर आपको भी चाहिए वायरल साउंड इफेक्ट्स कुछ इस तरह के, चलो तो ये जो साउंड इफेक्ट्स आपने सुना, ये सारे साउंड इफेक्ट्स आप एक क्लिक में डाउनलोड कर सकते हो। और ये डाउनलोड कहाँ से कर सकते हो? उस साइट का नाम है myinstant.com। तो वहाँ पे आप जाके ये साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हो और कहीं पर भी यूज कर सकते हो। ये कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट्स हैं।